आप जानते हैं कि कैसोवरी को दुनिया का खतरनाक परिंदा माना जाता है क्योंकि ये दुनिया का दूसरा बड़ा परिंदा है जिसका वजन तकरीबन 75 केजी तक होता है। इनका सबसे बड़ा हथियार इनके लंबे पाँव हैं जिनमें 5 इंच तक लंबे नाखून लगे होते हैं जो कि किसी भी बॉडी को चीर फाड़ कर रख देते हैं। इस परिंदे के पंजे बेहद मजबूत होते हैं जो अपने एक हमले में हड्डियां तोड़ देते हैं। अगर इसने एक बार किसी पर हमला कर दिया तो उसका जिंदा बच पाना बहुत मुश्किल है। जैसा कि 2013 में एक ऑस्ट्रेलियन लड़के की गर्दन पर इसने अपने नुकीले नाखूनों वाला पंजा दे मारा जिससे उस लड़के की शायरक कट गई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सही अमेजिंग फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।